बहुत ऊंचे दर्जे का सैलाब की पेशन गोई है और काफ़ी ऊंचे दर्जे का सैलाब है। तो नाज़रीन ये देखें, यहाँ पे डब्बे भी रोड के जा रहे हैं। ये देखिए मोटरसाइकिल लम्बा पड़ा हुआ है यहाँ पे। ये देखें, ये हालात हैं हमारे मोती बाजार के। जी जी, इसी के साथ आपको अलविदा बोलते हैं क्योंकि अभी पानी हमारे घुटनों तक आ चुका है। ये जी राजा बाजार और लाल जी जी इस गाड़ी जी, ये हमारे पाँव हैं जो बिल्कुल डूबे हुए हैं और ये मोटरसाइकिल एक और लम्बे पड़ गया। वो उसकी बनाओ ना, अपलोड करके। वो तो निकल गई है गाड़ी, वो फंस गया उसको और हवा में यूं प्रेशर में इधर हुई है गाड़ी। वो उसकी बनाओ ना, अपलोड करके। वो तो निकल गई है गाड़ी, वो फंस गया उसको और हवा में यूं प्रेशर में इधर हुई है गाड़ी।
डब्बे भी रोड के जा रहे हैं ये देखिए मोटरसाइकिल लम्बा पड़ा हुआ है यहाँ पे। ये देखें ये हालात हैं हमारे मोती बाजार के। जी जी इसी के साथ आपको अलविदा बोलते हैं क्योंकि अभी पानी हमारे घुटने